आप सभी को मेरा नमस्कार। आज का ये वीडियो इस ठंडी में बहुत यूज़फुल रहने वाला है। जी हाँ, क्योंकि इतनी ठंड में बड़े ही इतना परेशान हैं तो बेचारे छोटे बच्चे, ये इनको बहुत जल्दी ठंड पकड़ती है और स्पेशली कफ और कोल्ड। इनको जितना जल्दी ये होता है उतनी जल्दी ये जाता भी नहीं है, और जितना छोटे बच्चे इससे परेशान होते हैं उससे ज़्यादा परेशान हो जाती है इनकी मम्मी, क्योंकि छोटे बच्चे दवाई लेने में भी बहुत दिक्कत करते हैं और उन छोटे बच्चे को ज़्यादा दवाइयाँ देना भी ठीक नहीं है। तो हम बात करते हैं आज की इस वीडियो में होम रेमेडीज़ की, जो सामान ईजिली हम लोगों के घर में अवेलेबल भी हो जाता है और उतना ही ईजिली आप इनको यूज़ कर सकते हैं। तो बात करते हैं लहसुन की। जी, गार्लिक, जिसको हम अपने खाने में सुबह शाम इस्तेमाल करते हैं, और सर्दी में इसके कितने गुण हैं ये आप सब लोग भी जानते हैं। इसको इस्तेमाल हम तवे पर लेकर इसकी कलियों को 4-5 कलियां ले लीजिए, बड़ी बड़ी थोड़ी, उसको आप तवे पर फ्राई करिए। जब ये हल्का सा सिक जाए, रेड ब्राउन हो जाए, तो आप इसको कॉटन के कपड़े में, किसी हैंकी में या पोटली में रख लीजिए और इसको हाथ पर से थोड़ा टेस्ट करके देखें कि ये गर्म तो नहीं है। अगर ये नॉर्मल है, बच्चा इसको बर्दाश्त कर सकता है, तो उसकी चेस्ट पर आप रब करेंगे। जब चेस्ट पर रब करेंगे तो उसका कफ जो है वो मेल्ट होकर, पिघल कर उसकी पॉटी के साथ रिलीज हो जाएगा। या फिर अगर आप ऐसे नहीं कर सकते तो इसको आप पोटली को उसके पिलो के पास या रूम में उसके आसपास रख दीजिए। इसकी खुशबू जब बॉडी में एंटर करेगी तो भी कफ मेल्ट हो जाएगा। फिर हम लेंगे अजवाइन। जी हाँ, अजवाइन, इसके भी गुणों से आप वाकिफ होंगे। इसको या ऐसे ही एज इट इज जैसे आपने गार्लिक को तवे पर भूना है, इसको भी भूनकर आप पोटली में लहसुन के साथ ही रख लीजिए, या फिर अलग से अजवाइन को भून के उसके पास पिलो के पास रख दीजिए। इससे भी कफ में काफ़ी रिलीफ मिलता है। फिर हम बात करेंगे तीसरा होम रेमेडी, सरसों का तेल। सरसों का तेल को आप थोड़ा गरम करके उसमें लहसुन की कलियां भी डाल दीजिए, साथ में ही गरम कर लीजिए। फिर उसको नॉर्मल कर दीजिए, नॉर्मल टेम्परेचर पर जब वो आ जाए, बच्चे के हाथ पैर तलवे पर अच्छे से इसको मसाज कर दीजिए, मालिश दे दीजिए उसको, चेस्ट पर भी रब कर दें। ये सरसों का तेल भी उसको फ़ायदा करेगा और लहसुन जो है वो भी उसको फ़ायदा करेगा। कफ एकदम मेल्ट होकर उसकी बॉडी से निकल जाएगा। अगर आपको ये टिप्स पसंद आई हैं तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें एंड सब्सक्राइब करें। और अगर चाहते हैं कि मैं किसी टॉपिक के ऊपर बच्चों से रिलेटेड कोई वीडियो बनाऊं तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में लिखना ना भूलें। थैंक यू सो मच।